साथियों, आज मम्मी पापा से बोलती है मुझे शॉपिंग पर जाना है, पैसे दो। पर पापा उनको पैसे नहीं देते। तब मम्मी को एक आइडिया आता है और वाह, ये गेम खेलने में लग जाती है। पापा को समझ नहीं आता आखिर ये कौन सा खेल खेल रही है। पर असल में सभी कप के नीचे पैसे रखे हुए हैं और जितने पैसे मम्मी जीत जाती है वो उनके हो जाते हैं। पर अब देखना ये था कि मम्मी जीत पाती है या नहीं। पर साथियों, उसको देखने से पहले रुक जा मेरे बच्चे, वीडियो ऊपर मत करना, जल्द ही तेरे घर में खुशियाँ आने वाली है। बस कमेंट में जय माता शेरावाली लिख देना।